हेलो दोस्तों, ये देखो बकरी हमारी बाग में चर रही हैं और ये बकरी गिलोई खा रही हैं। और गिलोई खिलाने से बकरियों की सेहत बहुत बेस्ट रहती है। इनको सर्दी जुकाम गिलोई खाने से कुछ भी नहीं होता है। दोस्तों, ये हमारी बकरियों को जुकाम खांसी हो रही थी, तो इसलिए मैं बाग में चराने के लिए लाया हूँ। ये जो गिलोई खाएंगी तो इनकी सर्दी जुकाम ये सब ठीक हो जाएगा। मैं अपनी बकरियों का ज़्यादातर देसी ही इलाज करता हूँ। हमारी बकरियाँ बेस्ट